दोस्तों, मेरे पास एक एलईडी टीवी आया है दोस्तों। इसका प्रॉब्लम है साउंड का दोस्तों। चलिए इसे हम चालू करके देखते हैं। देखिए दोस्तों, लाइन आ गया है। टीवी हमारा ऑन हो गया दोस्तों। और इसमें साउंड देखिए इस तरह से फटा जैसा साउंड आ रहा है दोस्तों। आपको सुनाई दे रहा होगा। पिक्चर तो ठीक है दोस्तों, लेकिन इसका साउंड फटा जैसा आवाज़ आ रहा है। तो चलिए हम इसे ठीक करते हैं, क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों, पहले इसका बैक कवर जल्दी से हम खोल लेते हैं। दोस्तों, पहले हम इसका स्पीकर चेक करेंगे। देखिए दोस्तों, इसका स्पीकर तो मुझे नहीं लग रहा ख़राब है। दोस्तों, इसका स्पीकर चेक करने के लिए दोस्तों मैं एक छोटा सा ब्लूटूथ डिवाइस का यूज कर रहा हूँ। तो इस स्पीकर को निकाल के यहाँ लगाया हूँ दोस्तों। देखिए, तो ये स्पीकर मेरा ठीक ही है, देखिएगा। तो दोस्तों, इसका स्पीकर चेक कर लिए हैं। तो इसका स्पीकर ठीक है, कुछ ख़राब नहीं है। तो ये हमारा सर्किट में कुछ ख़राबी होगा। तो चलिए हम इस फॉल्ट को खोजते हैं। दोस्तों, इस बोर्ड में यहाँ देखिए ऑडियो एम्पलीफायर आईसी है दोस्तों, और यहाँ से आउटपुट होके हमारे स्पीकर को जाता है। तो दोस्तों, यह आईसी ख़राब है, इसलिए इसमें फटा आवाज़ आ रहा है। तो ये आईसी तो हमारे पास नहीं है अभी दोस्तों, इसलिए हम इसके जगह पर दोस्तों दूसरे इस मॉड्यूल को लगाएंगे। 6283 ऑडियो एम्पलीफायर है दोस्तों। इस मॉड्यूल को हम कहीं साइड में लगा देंगे कनेक्शन करने के बाद। तो यहाँ देखिए दोस्तों, 6283 के 12 पिन का आईसी है, और इसके दोस्तों 2 नंबर पिन से ऑडियो आउटपुट होता है दोस्तों, और 5 नंबर और 7 नंबर पिन में ऑडियो इनपुट होता है। तो चलिए हम फटाफट इसका कनेक्शन कर देते हैं। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ हम पॉजिटिव सप्लाई 12 वोल्ट देंगे, ए प्लस का ए माइनस में। तो चलिए जल्दी से हम कनेक्शन करके देखते हैं ठीक हो रहा है कि नहीं साउंड। यहाँ पास 2 तार ऑडियो इनपुट के लिए जोड़ा है दोस्तों, और यहाँ पास पावर सप्लाई से हम 12 वोल्ट देंगे। तो और यहाँ से ऑडियो आउटपुट हम देंगे स्पीकर को। तो दोस्तों, ये 12 वोल्ट कहाँ से देना है, देखिए यहाँ पास ये जैक है 12 वोल्ट का, यहाँ पास 12 वोल्ट मिलता है। तो यहाँ से हम 12 वोल्ट देंगे दोस्तों। एक कनेक्टर लगाकर यहाँ से हम 12 वोल्ट आउट करके इस एम्पलीफायर बोर्ड को दे दिया हूँ। अब इसमें दोस्तों ऑडियो इनपुट कहाँ से लेना है, अब देखिए यह हमारा ऑडियो इनपुट का सेक्शन है। यहाँ से हम ऑडियो इनपुट लेंगे। यहाँ से दोस्तों देखिए ऑडियो इनपुट का कनेक्शन हम कर दिए हैं। अब दोस्तों इसका ऑडियो आउटपुट कनेक्शन करना है। तो चलिए हम जल्दी से इसका ऑडियो आउटपुट कनेक्शन करते हैं। यहाँ हमारा ऑडियो आउटपुट का कनेक्शन हो गया। अब
देखते हैं दोस्तों क्या हमारा साउंड आउटपुट सेक्शन ठीक हो रहा है कि नहीं। दोस्तों हम पूरा कनेक्शन इस बोर्ड का कर दिया हूँ। अब देखिए दोस्तों इसमें लाइन देकर देखते हैं क्या हो रहा है। देखिए दोस्तों लाइट जल गया और इसमें दोस्तों देखिए अब साउंड भी आ रहा है। देखिए ऑडियो हमारा आ चुका है दोस्तों। अब इसे हम ऑडियो वीडियो देखेंगे क्या हो रहा है। यहाँ देखिए दोस्तों अब हम इसमें ऑडियो वीडियो कनेक्शन कर दिया हूँ। अब चलिए इसमें लाइन फाइनली देखते हैं दोस्तों हमारा साउंड आ रहा है कि नहीं। देखिए दोस्तों साउंड आ चुका है दोस्तों इसमें साउंड पहले ही आ गया है और जिसमें लास्ट में आएगा दोस्तों ये देखिए ये वीडियो हमारा आ चुका है और हमारा टीवी ओके हो गया दोस्तों अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। चलिए हम इसे फिटिंग कर देते हैं।